दोस्तों, ये बच्चा वॉशिंग मशीन में बैठकर खेल रहा होता है। तभी वॉशिंग मशीन का गेट अपने आप बंद हो जाता है और बच्चा मशीन में फंस जाता है। इधर ये लड़का कपड़े धोकर बाहर आता है। तभी बच्चा वॉशिंग मशीन के अंदर से चिल्लाकर कहता है, पापा मुझे बचाओ। तभी ये लड़का बच्चे की आवाज सुन लेता है और कहता है, ये तो मेरे बेटे की आवाज लग रही है, लेकिन ये आवाज आ कहां से रही है। फिर ये लड़का अपने बेटे को आवाज देकर कहता है, बेटा कहां है तू। तब ये बच्चा कहता है, मैं वॉशिंग मशीन के अंदर अटक गया हूँ। फिर ये लड़का कहता है, मेरा बेटा वॉशिंग मशीन में फंस गया है। फिर ये पूरी जान लगाकर वॉशिंग मशीन का गेट खोलने लगता है, लेकिन गेट खोल नहीं पाता है। तभी वहाँ ये लड़का आकर कहता है, क्या हुआ भाई, इतने परेशान क्यों हो। तब ये लड़का कहता है, भाई मेरा बेटा मशीन के अंदर फंस गया है और वॉशिंग मशीन का गेट जाम हो गया है। तब ये लड़का कहता है, भाई आप टेंशन मत लो, मैं अभी इलेक्ट्रीशियन को बुलाकर लाता हूँ। फिर ये थोड़ी देर बाद ये इलेक्ट्रीशियन को लेकर आता है। फिर ये इलेक्ट्रीशियन जल्दी से वॉशिंग मशीन का गेट खोलने लगते हैं। ये पूरे औजारों से गेट खोलते हैं, लेकिन गेट खोल नहीं पाते हैं। तब ये लड़का कहता है, भाई वॉशिंग मशीन काटनी पड़ेगी। लेकिन अब जो हुआ उससे पहले श्याम बाबा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना। फिर ये गेट खोलकर बच्चे को बचा लेते हैं।